आपका शुभ नाम क्या है? मेरा नाम अनुज है। अनुज। अनुज जी, आपको सर्वाइकल एरिया में दर्द था काफ़ी हाँ ज़्यादा, जी। नेक में दर्द था। हाँ जी, हाँ अब जी। कैसा है आपका दर्द और क्या था आपको? आप खुद ही जी, बताइए। पहले मेरा थोड़ा शोल्डर में स्टिफनेस थी काफ़ी, और शोल्डर बैक से लेकर गर्दन के ऊपर तक काफ़ी पेन आ रहा था, और काफ़ी ऑफिस में काम करते हुए या रेगुलर डेज में काफ़ी स्टिफनेस रहती थी, और बीच बीच में गर्दन में काफ़ी मूवमेंट में दिक्कत दिक्कत आती थी, और काफ़ी हैवी सी फील हो रही थी गर्दन। हैवी सी फील हो रही थी, हाँ जी। मूवमेंट करने में भी दिक्कत थी ना हाँ जी, आपको? हाँ जी, और अपने तो आप दर्द भी हो रहा बीच था बीच में काफ़ी? होता था कि स्टिफनेस अपने आप बढ़ती रहती थी बीच बीच में बैठे बैठे। अच्छा। तो काफ़ी मतलब एक तरीके से स्टिफनेस बढ़ जा रही थी। अभी आप ऑफिस गोइंग है, ऑफिस जाते हैं हाँ तो जी, मैं लैपटॉप पे भी काम रहता है आपको? हाँ जी, मेरा डेस्कटॉप पे परमानेंट काम होता है, और रेगुलरली सुबह से शाम तक की जॉब है मेरी, पूरे हफ्ते वाली। हाँ। तो बेसिकली मुझे काम करते हुए काफ़ी परेशानी हो रही थी, क्योंकि मेरे को रेस्ट करने का टाइम नहीं मिलता है। रेस्ट करने का टाइम नहीं मिलता है। बेसिकली क्योंकि मेरे को दर्द इसलिए बढ़ रहा था, तो मैंने ज़्यादा वो नहीं किया कि मतलब मैं इसे हल्के में लूँ, क्योंकि मेरे को रेगुलर बेसिस पे काम करना रहता है। रेगुलर बेसिस पे काम करना है जी। तो अभी जो मैंने एक्सरसाइज बताई है आपको, जो बीच बीच में आपको एक्सरसाइज करनी है, वो हाँ सभी जी। कर रहे हैं आप? हाँ जी, मैं रेगुलर बेसिस पे अपनी गर्दन की मूवमेंट की एक्सरसाइजेस करता रहता हूँ ऐसे, और काफ़ी शोल्डर वोल्डर की भी कर लेता हूँ बीच बीच में, जब भी टाइम मिलता है मुझे। अच्छा। तो अभी मेरा थोड़ा अच्छा, काफ़ी अच्छा फील होता है, और थोड़ी स्टिफनेस भी बहुत घट गई है बहुत हद घट तक। गई। तो अभी कितना परसेंट आपको आराम आ गया? जब आप आए थे, आज मेरे ख्याल से आपकी चौथी सीटिंग है, फोर्थ सीटिंग है, हाँ जी। ठीक है? तो कितना आराम आ चुका है आपको? जी, मेरी 90% तक तो स्टिफनेस जा चुकी है। स्टिफनेस जा बट चुकी है? हाँ, फिर कभी कभार जब मैं लॉन्ग सीटिंग में काम करता हूँ, तब तो थोड़ी थोड़ी हल्का फील सा होती है। नहीं, हाँ जी। आपका ट्रीटमेंट चल रहा है अभी? हाँ जी, हाँ अभी जी। ट्रीटमेंट चल रहा है, अभी ट्रीटमेंट समाप्त नहीं हुआ है। हाँ जी, हाँ जी। हाँ, मैं वो तब मेरे को थोड़ी थोड़ी देर, काफ़ी देर बाद थोड़ी होती है, लेकिन पहले से काफ़ी बेटर है अभी। काफ़ी बेटर है काफ़ी अभी, बेटर है। मतलब ये भी गायब हो जाएगा आपका, हाँ जी, बिल्कुल हाँ जी। गायब हो जाएगा, ठीक है? तो आप एक्सरसाइज वगैरह सारी करते रहें। अगर जो लोग आपको सुन रहे हैं उनको आप क्या कहना चाहेंगे, अनुज जी? जी, मैं बोलूँगा, एक तो जो भी तरीके का जैसे पेन होता है किसी को, या किसी की जैसे कहीं पे भी बैक पेन वगैरह, तो थोड़ा उस पर ध्यान देना चाहिए। पहले तो हल्के तुरंत तुरंत खुद कार्रवाई कर लेनी तुरंत चाहिए कार्रवाई करनी चाहिए, और आपको। अपने से कार्रवाई करने से अच्छा है जिसे आता है उनके पास जाना चाहिए। जिसके जिसको आता है। अच्छा, आपकी मदर को भी आई हुई है, तो हाँ मदर जी। को भी काफ़ी आराम है, उनको भी? जी, मदर को भी पहले से ही बैक पेन रहता था, लेकिन मम्मी थोड़ा हल्के में लेती थी, और सोचती थी हीट पैड वगैरह से हो जाएगा, हीट पैड लेकिन वगैरह से हो जाएगा, ठीक हो मैंने जाएगा। भी काफ़ी फोर्स किया था हाँ, पहले तो से ही। आप ही लेकर के आए उनको, हाँ मदर को जी, फोर्स बेसिकली तो करके? मैं ही लेकर आया, मैं पहले से फोर्स कर रहा था कि जाया करो, कि हाँ। मैंने देखा है बहुत लोग करवाते हैं अपनी, हाँ। इंडिया में भी करवाते हैं, फॉरेन से भी करवाते हैं। अभी कैसी है मदर आपकी? मम्मी भी ठीक है, अभी हीट पैड वगैरह तो मम्मी पहले से ही करती थी, बट अब थोड़ा अच्छे से कह रही हैं कि बैक पेन वगैरह भी कम हो गया काफ़ी, काफ़ी कम हो गया? क्योंकि रेगुलर बेसिस पे वो मिलता है ट्रीटमेंट। ठीक, थैंक यू।